आपको सबसे ज्यादा कफ कब ज्यादा, खांसी कब ज्यादा आता है, सुबह की रात में? दोनों टाइम दोनों टाइम चलता है। और कफ एकदम चिकट जैसा आ रहा है क्या? कफ बाहर निकल रहा है कि अटका हुआ है, चिपका हुआ है? निकलता भी नहीं, चिपका हुआ है, चिपका हुआ गले में ऐसा लग रहा है। ठीक है, ऐसा इतना सा निकलता है तो एकदम एकदम चिकट मामूली है, एकदम थोड़ा सा निकलता है। आपको दवा देती हूँ, आराम हो जाएगा। ठीक है।